Assalamu alaikum nursery class. How are you all? Hope you all are fine. Yes, alhamdulillah, I'm also fine. नर्सरी क्लास, आज की अच्छी बात है, हर बात से बाखबर रब्बुल अज़ीम फरमाते हैं कि झूठी बात कहने से बचो। झूठी बात कहने से बच्चों से क्या मतलब है कि हमने कभी भी झूठ नहीं बोलना, हमेशा सच्ची बात कहनी है। ओके नर्सरी क्लास, नाउ लेट्स स्टार्ट आवर वर्क. So nursery class, yesterday we listened a story about Robina. Now let's meet with the friends of Robina. Okay? So nursery class, first of all, here is the friend. Rabbit. What's its name? Rabbit. The next is ring. Repeat with me. Ring. Ring. Remote. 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 Yes, rope. Rope. Ruler. What's its name? Ruler. It's ruler. Yes, racket. Racket. Rain. What's its name? Rain. Amazing. Wow. What's the name of this friend? Rose. Repeat with me. Rose. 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 Very good. Tell me one thing. What's the color of rose? Yes, it's red. It's red. So नर्सरी क्लास, आपको पता है रोज़ के और कौन से कलर होते हैं? पिंक रोज़, वाइट रोज़. यस, गुड. सो नर्सरी क्लास, रोज़ हैवी होता है कि लाइट होता है? तो लाइट सा होता है, प्यारा सा. गुड. अगर आपके घर पे रोज़ का प्लांट लगा हुआ है तो आपको पता है बहुत प्यारी खुशबू आएगी वहाँ से, आपके घर से बहुत प्यारी खुशबू आएगी ना जब आप उसके पास से गुजरेंगे. कितनी अच्छी स्मेल होती है रोज़ की. नाउ नर्सरी क्लास, टेल मी वन मोर थिंग. रोज़ से हमें क्या फ़ायदा हो सकता है? आपको पता है रोज़ से रोज़ वाटर बनता है जो हम अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं. राइट नर्सरी क्लास. परफ्यूम्स बन सकते हैं, परफ्यूम्स में ऐड होता है रोज़. इससे अच्छी सी खुशबू आती है. नाउ नर्सरी क्लास, क्या आप हमें रोज़ तोड़ने चाहिए? टीचर को बताएं कि रोज़ अगर आपके घर पे लगे हुए हैं तो अगर वो भी छोटे हैं, अभी उसने बड़ा होना है, तो क्या आप उसको तोड़ देंगे? आपको पता है अगर आप उसको तोड़ देंगे तो वो मुरझा जाएगा. इसलिए आपने रोज़ को नहीं तोड़ना बल्कि उसको डेली पानी देना है. ठीक है? गुड. और नर्सरी क्लास, अगर आपके किसी फ्रेंड को या आपके किसी नेबर को रोज़ बहुत अच्छे लगे आपके घर पे, तो उसका भी दिल चाहेगा ना कि उसके घर पे भी रोज़ हो या वो आपसे रोज़ ले, उसको अच्छा लगेगा उसकी स्मेल लेना. उसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है ना, रोज़ की स्वीट स्मेल होती है. तो क्या आप उसको देंगे, शेयर करेंगे उसके साथ? गुड. शेयर करना चाहिए हमें. आप जब वो रोज़ बड़ा हो जाएगा, पूरा खिल जाएगा, तो फिर आप उस फ्रेंड को एज अ गिफ्ट आप दे सकते हैं. राइट नर्सरी क्लास? गुड. नाउ वी विल मेक सेंटेंसेस. ओके. फर्स्ट सेंटेंस आई विल मेक. दिस इज अ रोज. दिस इज अ रोज. नेक्स्ट. इट्स कलर इज रेड. Its color is red. Its smell is very sweet. I like rose. Well done, nursery class. Now you have to revise all the friends with the help of your mama. Okay, nursery class.